तो हेलो गाइस, आज का ब्लॉग शुरू हो रहा है ना। हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू वीडियो। अभी किलोमीटर है 6334। देखते हैं कितने किलोमीटर तक जा सकते हैं। ओए होए होए, सुबह का मौसम। भाई रोड मुझे मालूम नहीं है, मैं गलती से ही आ गया। न्यू टाउन अगर मैं एयरपोर्ट आ गया भाई, मुझे जाना है किधर, वर्तमान में बिहार आ, मुझे मैं एयरपोर्ट आ गया। भाई कोलकाता में बहुत किलोमीटर घूम लिया, 6:30 बजने आ रहा है, लेकिन अभी तक मैं कोलकाता से निकल ही नहीं पाया। घूम के अभी मैं ये कौन सा फ्लाईओवर पे पता नहीं, ये कहाँ लेके जाएगा। भाई घूमते घूमते 2-3 घंटे घूम लिया, अभी तक कोलकाता से निकल नहीं पा रहा हूँ। क्या गंदा वाला हालत हो गया भाई मेरा। फाइनली हम आ चुके मेन रोड पे। इतना साइड से जाना नहीं है मेरे को। यह हमारा आ गया इसका टोल गेट। बाइक वाला किधर से जाएगा? इधर से भाई। अभी तो इतना जाम हो गया अभी। पूरा मतलब नींद आ रहा था तो चाय पी ली। अभी 5:30 बजे निकला, अभी 9:30 हो रहा है। मतलब कितना चला लिया, 150 किलोमीटर जैसा हो गया। अभी हम पहुंच गए कुछ इस तरह की जगह पे। क्या बोलना, फुल कर दो। हम गया बड़ा ऑनलाइन में पैसा। बस बस होगा, मैं दे दे। ना ना बहुत दो। नहीं सुना ही नहीं दिया ना, इसलिए लो दे दिया। अभी फ्यूल अप हो गया, अभी सिर्फ चलना है और चलना है। भाई साहब लुक एट द व्यू, क्या नजारा दिख रहा है इधर से। घुटनों में आप ऊपर पूरा पहाड़ों से पर्वत दिख रहा है मेरे को। अगर और अच्छा नहीं लग रहा है, तू बता तो अच्छा होता मेरे लिए। जैसे कि इधर रोड में ये मेन रोड है, ये मेन रोड है, वो साइड वाला रोड जाने के लिए, वो साइड वाला रोड आने के लिए, मतलब 4 रोड कर दिया इधर।
भाई साहब मैं किधर आ गया रे, इधर तो तरवाली तरवाली। भैया बिहार का रोड है ना ये, बिहार का रोड है ना? कहाँ जाना? बिहार। बिहार सीधा जाएगा। सीधा, ठीक है, थैंक यू। चेक करो गाइस, क्या है ये, उसके बीच में घर दिख रहा है मेरे को। जगह कौन सा है ये तो मालूम नहीं है। हाथों का हालत देख सकते हो। 10 मिनट का ब्रेक दिया, अभी चलता हूँ। अभी मैं हूँ रांची में और हमारे सामने गाड़ी में पूरा बॉक्स है, गौरव बॉक्स। ये कौन सा ब्रिज है रे? नदी जैसा लग रहा है, नदी है। रेल ब्रिज है, बहुत खतरनाक है। खतरनाक खतरनाक ये क्या है? खतरनाक हमेशा बोलता रहता है तो क्या करूँ? आने का है तो अभी से बोलने का नहीं है, ठीक है? आज से नहीं बोलेगा। आपने ये सब क्या बोल रहा है इधर गाड़ी? पटना यहाँ से और भी ये कितने, पटना यहाँ से और 200 किलोमीटर ज़्यादा है। ये दो बज रहा है, मतलब 4-5 बजे तक पटना पहुँच जाएंगे। इतने देर बाद जाके सिंगल रूट मिला मेरे को। पूरी रास्ता तो, पूरी रोड तो ये हो गया, डबल लाइन से आया, लेकिन ये सिंगल रूट मिल रहा है। ये कहाँ आ गए रे बाबा? पूरा शिलोंग का जैसा, शिलोंग नहीं, गुवाहाटी के रोड के जैसा रोड आ गया रे। सुबह से अभी तक कुछ नहीं खाया, सिर्फ 2 ग्लास गन्ने का जूस पिया और एक 30 रुपये का ये पिया अमूल, बस इतना ही है। इतने से पूरे दिन बाइक चला रहा है तुम्हारा भाई। भैया ने हाथ दिखा दिया, बोल रहा है जाओ जाओ। मैं तो सोच रहा हूँ धीरे जाऊँगा। अच्छा, कितना भयंकर भयंकर टर्निंग है इधर। अभी कैसा है, धीरे धीरे। इधर से तो सब बड़ा गाड़ी आते हैं, छोटा तो बाइक से मैं ही जा रहा हूँ। और 1-2 गाड़ी देखा, ये भी एक गाड़ी आ गया। कितने जंगल से रोड से जाना पड़ रहा है, जंगल ही जंगल, जंगल ही जंगल, जंगल में मंगल। इधर से दिखा रहा है पटना 152 किलोमीटर है, और अभी लगता है मेन रोड में आ गए। अभी हम आ चुके कुछ इस तरह की जगह पे। ये क्या लगा के रखा रोड पर, बहुत अच्छा लग रहा है ये नीला वाला। भाई इधर का रोड इतना खराब है ना। राहुल चक्रवर्ती ने बोला दिन के बाद रात होता है और दुख के बाद सुख होता है, वैसे ये अच्छे रोड के बाद बुरा रोड आना भी ज़रूरी है।
अब उनका थोड़ा डायलॉग है ये। पटना यहाँ से और 100 किलोमीटर जैसा होगा। कैसा कैसा रोड मिलता है रे, अपन का तो झिंगल वाला हो गया भाई। इधर तो और भी हालत खराब वाला रोड है। तो जाने दो, हमको जाने दो बस। ये आ गया टोल प्लाजा, पटना का टोल प्लाजा। अभी रहने का जगह का इंतज़ार कर, अरे ये करना होगा, जुगाड़ करना होगा, रहने की जगह का जुगाड़ करना होगा।